अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस CG125 के ब्लो पाइप से काफ़ी धुआं आ रहा है। तो ब्लो भी मारता है, किकें ज़्यादा लेता है। हमने इसको स्टार्ट किया है तो यहाँ पे ये देखें, ब्लो पाइप से काफ़ी धुआं आता है। इसके इंजन से आवाज़ें आ रही हैं, टिक टिक की काफ़ी ज़्यादा आवाज़ है। तो दोस्तों हम इसे खोल के चेक करेंगे इसमें क्या मसला है, इसमें किस चीज़ की आवाज़ निकलती है और ये ब्लो क्यों मार रहा है। तो खोलते ही इसे और मैं आपको इसका सलेंसर दिखा दूँ। सलेंसर में इतनी ज़्यादा नमी नहीं है, धुआं यानी बहुत कम मार रहा है। हल्की फुल्की जो है कार्बन है पेट्रोल की, तो इतना ज़्यादा मतलब नमी नहीं है सिलेंसर के अंदर। तो चले इसे खोल के चेक करते हैं, खोलना स्टार्ट करते हैं इसे और फिर देखते हैं इसमें क्या क्या निकलता है। तो इसका टॉप कवर हमने खोल दिया है और रॉकर असम्बली को हमने खोलना है इसको, और पुशरार वगैरह इसके एहतियात से हमने निकाल लेने हैं। तो ये सारी की सारी चीज़ें हम चेक करते जाएंगे साथ साथ में। और सिलेंडर हेड को हमने बाहर निकाल के फिर इसकी चीज़ों को, जैसे वाल हैं, रिंग हैं, इनके चेक करने हैं। तो इसमें अमूमी तौर पे दोस्तों गैस्केट का मसला आ जाता है कभी कभार, और रिंग अगर प्रेस हो जाए तो उनका मसला आ जाता है। तो हेड को हमने बाहर निकाल लिया है, इसके वाल हमने खोल के चेक कर लेने हैं। तो गैस्केट चेक करते हैं तो लग रहा है कि गैस्केट तो ठीक है, गैस्केट इसका जला हुआ नहीं है, मतलब गैस्केट यहाँ से बिल्कुल ठीक है। तो इसके बाद दोस्तों हमने सिलेंडर को निकालना है और पिस्टन के रिंग चेक करने हैं अंदर कि पिस्टन में रिंग क्या सूरत हाल है। तो यहाँ पे दोस्तों देखते हैं सिलेंडर के अंदर काफ़ी ज़्यादा कट आया हुआ है, स्लीव जो है अंदर से कट चुकी है, और इसके अलावा पिस्टन के रिंग जो हैं वो भी प्रेस हो चुके हैं, बिल्कुल भी बाहर नहीं निकल रहे हैं पिस्टन से। तो इसमें फॉल्ट जो है दोस्तों ब्लो मारने का रिंग प्रेस होने की वजह से आया है। तो हमारा अंदाज़ा था कि इसका गैस्केट जल गया होगा, लेकिन गैस्केट इसका ठीक है। पिस्टन को बाहर निकाल के हमने जो है इसके अंदर ये देखें, रिंग बाहर निकाल के चेक कर लेते हैं। रिंग बिल्कुल प्रेस हो चुके हैं, मतलब पिस्टन से बिल्कुल भी बाहर नहीं आ रहे। तो यहाँ पे ये देखें बिल्कुल बारीक हो चुके हैं, बेजान है रिंग बिल्कुल। तो यहाँ पे हमने दोस्तों इसका पिस्टन जो है तब्दील करना पड़ेगा। तो पिस्टन इसमें हम नंबर चेक करके पिस्टन जो भी डलेगा 50 नंबर या 100 नंबर या स्टैंडर्ड साइज़ का, तो वाल खोल के चेक कर लेते हैं वाल जो हैं इसके क्या कंडीशन निकलती है। अगर काम देने वाले होंगे तो हम इन्हीं को चलाएंगे, अगर ना काम देने वाले होंगे तो हम इसमें नए वाल डालेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों अगर हम वाल चेक करते हैं तो वाल इसके जो है काफ़ी लूज़ हो चुके हैं। ये देखें बड़ा वाल काफ़ी लूज़ है इसका, और लूज़ होने की वजह से बाइक की आवाज़ जो है, ये टैपट की जो टिक टिक की आवाज़ आती है वो आवाज़ करते रहते हैं। और दूसरा छोटा वाल, एग्जॉस्ट वाल निकाल के चेक करते हैं तो इसकी भी सीट जो है कट चुकी है, और ये सीटें यहाँ इसकी दोस्तों ठीक है। वाल जो है इसके कमज़ोर थे, और वाल सीलें इसकी हार्ड हो चुकी हैं, ये भी हम तब्दील करेंगे। तो सिलेंडर में दोस्तों हमने चेक करवा लेते हैं इसका नंबर, अगर स्लीव लगने वाली होगी स्लीव लगाएंगे, और कनेक्टिंग राड की कंडीशन चेक कर लेनी है। केम गरारी भी चेक करेंगे, अगर कोई इसमें प्ले श्ले होगी तो वो भी हमने ख़त्म करनी है। फॉलोवर पिन जो है दोस्तों इसकी कट चुकी है, फॉलोवर पिन जो है हम इसकी तब्दील करेंगे, और फॉलोवर बज़ाहिर देखने में ठीक नज़र आ रहे हैं, कटे हुए नहीं हैं, लेकिन पिन जो है इसकी काफ़ी लूज़ है। तो दोस्तों यहाँ पे हमने इसके वाल जो हैं वो ओवर साइज़ के डलवाए हैं, इसके अंदर वाल दोनों नए डाल दिए हैं। अब इसकी हमने सफाई कर लेनी है अच्छी तरह से, हेड और सिलेंडर और मुकम्मल सामान की हमने सफाई करके, तो फिर इसमें मैं आपको दिखाता हूँ कि और क्या क्या चीज़ें डलेंगी जिसकी वजह से इसकी बाइक में मतलब कम खर्चे में जो है इसका काम अच्छा हो जाएगा। तो इस तरह ये मिट्टी का तेल इस्तेमाल करते हैं हम प्रेशर के साथ। इसमें आप इसको अच्छी तरह से साफ़ करके तसल्ली कर लें, इसके अंदर खराद का कोई कचरा या इसमें कोई कार्बन वगैरह ना रहे।
सारा सामान जो है वो अच्छे से तसल्ली से धो के सफाई करके फिर इसकी फ़िटिंग करें, तो जो है फ़िटिंग का जो है वो अच्छी तरह से अच्छा मज़ा आता है फ़िटिंग करने का, और लीकेज सीपेज का भी ख़तरा नहीं रहता है। तो दोस्तों इसके अंदर स्लीव लगी है सिलेंडर के अंदर, ये इसमें 100 नंबर का पिस्टन चल रहा था, ये इसके अंदर स्लीव लग के स्टैंडर्ड साइज़ का पिस्टन हमने डाला है जेन्युइन एटलस होंडा का, और रॉकर असम्बली और पुश रॉड वगैरह इसके ठीक थे। तो ये देखें दोस्तों, यहाँ पे इसके अंदर स्लीव लगवा के पिस्टन को जो है डाला गया है, और इसका सिलेंडर और हेड की फेस भी किया गया है। ये देखें जेन्युइन पिस्टन हमने इसमें डाला है। ये ओल्ड मॉडल 12 मॉडल की बाइक है, तो इसके अंदर ओल्ड मॉडल का पिस्टन डलेगा। ये वाल हमने स्टील के ओवर साइज़ के लगवाए हैं, गाइडें इनकी वही हैं, गाइडें और सीटें इनकी वही हैं। तो वाल इसमें दोस्तों नए डल जाएंगे, और इसकी रॉकर फॉलोवर पिन जो है हमने नई डालनी है क्राउन लिफान की, तो इसका रिंग भी नया डाल देंगे, और वाल सीलें इसमें नई डलेंगी। और इसके साथ दोस्तों इसके जैन और इसका इंजन ऑयल नया डलेगा। तो दोस्तों यहाँ पे हम इसकी फ़िटिंग शुरू करेंगे। तो ऑयल जो है वो हमने लगाना है वालों में थोड़ा थोड़ा, और वाल सीलें इसकी बिठा के अच्छे तरीके से हमने इसकी फ़िटिंग करनी है। तो वाल फिट करते हुए इसमें ख्याल रहे कि इसके नीचे हमने कोई चीज़ लगा के तो वाल सीलें अच्छी तरह लगाएंगे, और ऑयल हल्का हल्का लगा लेंगे, जिससे क्या होगा कि हमारी बाइक के वाल सीलें जो हैं फ़िटिंग के दौरान डैमेज नहीं होती हैं। अगर खुश्क सीलें लगाते हैं तो वो जल्दी ख़राब हो जाती हैं। तो इस तरीके से हमने वाल लिफ्टर की मदद से इसके जो हैं वाल के काटर जो है हमने लगा देने, और हेड हमारा हो गया है फिट। अब ये हमने इसको साफ़ करके तो सिलेंडर में फ़िट करने हैं फॉलोवर। फॉलोवर के नीचे तड़ वाली वाशर लगा के हम इसमें पिन में थोड़ा ऑयल लगाएंगे, और ऑयल लगा के हमने आराम से बग़ैर चोट लगाए इसमें फ़िटिंग करनी है। और इसका फ़िटिंग के दौरान ख्याल करना है कि इसमें ज़्यादा चोट ना लगे, जिसकी वजह से हमारी पिन का रिंग जो है वो कट जाए या टूट जाए। तो इस तरीके से ये हमने फ़िटिंग कर लेने हैं। अभी पिस्टन में रिंग लगा लेने हैं। रिंग जो है दोस्तों हमने पिस्टन के ऊपर लगाते हुए इस चीज़ का ख्याल रखना है कि इसके चारों कोनों में जिस तरह इंजन के स्टड होते हैं 4, तो उसके मुताबिक जो है इसके हम लगाएंगे, मतलब रिंग जो है चारों कोनों पे लगाएंगे। तो रिंग लगाने से पहले हमने सिलेंडर के अंदर डाल के चेक कर लेने हैं, बिल्कुल पूरे पूरे होने चाहिए, हल्की सी इनके अंदर गुंजाइश हो। तो टॉप पोजीशन में इन साइड पे हमने इसको रखना होता है पिस्टन को, और रिंग लगाते हुए हमने यही ख्याल करना है, जैसे मैंने पहले बताया कि चारों कोनों पे हमने इसके रिंग जो हैं वो हम इसके सिरे रखेंगे और लगा के फ़िट कर देंगे। ये कोई मसला नहीं है कि प्रेशर रिंग ऊपर रखें या नीचे रखें, जहाँ भी आप फ़िट कर देंगे सही चल जाते हैं, कोई इतना बड़ा मसला नहीं होता है इसमें। तो यहाँ पे दोस्तों रिंग हमने लगा दिए हैं। ब्लैक रिंग को हमने नीचे लगाना है, सफ़ेद रिंग को ऊपर लगाना है। इस चीज़ का ख्याल करते हुए पिन लगाएंगे ऑयल लगा के, और इन साइड जो है कार्बोरेटर की तरफ रखेंगे जिस तरफ इन लिखा हुआ है, और चारों कोनों पे रिंगों के चारों सिरे जो है करके तो हमने फ़िट कर देने हैं। तो यहाँ लाक को लगाते हुए अच्छी तरह हमने यहाँ पे कपड़ा लगा के लाक लगाना है। पिस्टन के लाक ज़रूरी हैं और ये मिस ना हो जाएं। तो यहाँ कपड़ा लगा के हमने लगा लिया है। ऑयल थोड़ा सा लगाना है और इसकी पैकिंग लगानी है, जैन इसका लगा के रिंगों में ऑयल लगा के तो सिलेंडर को बड़ी आसानी से आराम से हमने फ़िटिंग करना है। तो केम गरारी में दोस्तों प्लेन ही होनी चाहिए, ये हम चेक कर लेंगे। और फॉलोवर को हमने बिल्कुल सेंटर में रख के तो आराम से नीचे जाने देना है, ताकि हमारा सिलेंडर का जैन ख़राब ना हो जाए, फॉलोवर अपनी जगह पे बैठ जाएं। तो इसका गैस्केट लगा देना है, नीचे सिलेंडर के बोल्ट लगा देने 8 नंबर के या 10 नंबर के। डावल जो है वो ज़रूरी है, डावल हमने लाजमी लगानी है। और हेड को जो है वो फिटिंग कर देना है, हेड अच्छी तरह से बिठा देना है। रबड़ का हथौड़ी इस्तेमाल करें, रबड़ का हैमर इस्तेमाल करें, लोहे की जो है हथौड़ी से हमने चोट नहीं लगानी। बोल्ट इसके चारों लगाने हैं, अच्छी तरह से टाइट करने हैं। 12 नंबर गोटी के साथ इनको टाइट करेंगे। और इसके बाद हमने इसके पुश रॉड और रॉकर असेंबली को लगाना है।
तो इनको अच्छी तरह टाइट करने के बाद पुश रॉड जो है उतारते हुए हमने नीचे ख्याल करना है कि ये सिलेंडर में गिर ना जाए, वरना हमें दोबारा हेड इसका खोलना पड़ेगा, फिर इसको खोल के निकालना पड़ता है। और इनको हिला के चेक कर ले ये दोनों सही फॉलोअर पे लग गए हों, डांसिंग पोजीशन में इनको हिला के चेक कर लेंगे। रॉकर असेंबली को लगा देंगे। रॉकर असेंबली लगाने के बाद इनको टाइट करेंगे। और टैपट जो है दोस्तों हमने इसके हल्के हल्के अभी लूज़ रखने हैं, ताकि हम बाइक को 5 मिनट स्टार्ट रखने के बाद दोबारा एडजस्ट करके चेक कर लेंगे। इंजन ऑयल हमने एटलस होंडा का डालना है इसके अंदर। अच्छी तरह से वो ऑयल निकाल लेंगे और ऑयल डालने के बाद दोस्तों स्टार्ट करके चेक कर लेते हैं। तो स्टार्ट दोस्तों हमने करना है इसको थोड़ी देर ज़रा 5 मिनट स्टार्ट रखने के बाद जो है हम इसको दोबारा एडजस्ट करेंगे। तो टैपट हमने हल्के हल्के लूज़ रखने हैं यहाँ पे 5 नंबर गेज से, और बाइक को कर लेते हैं स्टार्ट। तो टैपट कवर के बोल्ट लगा के प्लग लगा के हमने बाइक को स्टार्ट कर लिया है। तो ये हमारी बाइक यहाँ पे स्टार्ट है। और साउंड का इसका हम चेक करेंगे सिलेंसर लगा के। तो सिलेंसर जब लगेगा तो फिर इसका साउंड पता चलेगा चाहे, और 5-10 मिनट हम इसे स्टार्ट भी रखेंगे। तो यहाँ पे ब्लो चेक कर लेते हैं। तो ब्लो वाला मसला हम यहाँ पे हल हो गया है हमारा, ब्लो नहीं मारती और धुआं भी यहाँ पे नहीं आ रहा है। हल्का फुल्का धुआं थोड़ी देर आएगा, जितनी देर हमने इसके जो पिस्टन के वाल के अंदर ऑयल लगाया है उसका धुआं थोड़ी देर आएगा। तो 5-10 मिनट स्टार्ट करने के बाद वो ख़त्म हो जाता है। तो आइए इसकी साउंड चेक कर लेते हैं। हम सिलेंसर लगा के आपको चेक करवाते हैं और टैपट दोबारा सेट करके दिखाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हमने इसका सिलेंसर वगैरह कस लिया है, सिलेंसर वगैरह फिटिंग हो चुका है, टैपट हमने सेट कर लिए। तो अभी बिस्मिल्लाह करके किक लगा के इसमें चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखें दोस्तों, माशाल्लाह बहुत ही अच्छी जो है ना साउंड है बाइक की। बिल्कुल साफ़ आवाज़ हो गई है। ये देखें सिलेंसर का साउंड आप टेस्ट कर लें। और इस साइड आए भी, इस साइड से दिखा रहे हैं। यहाँ पे देखें बिल्कुल इंजन हमारा बिल्कुल स्मूथ चल रहा है, जबकि हल्की फुल्की केम की भी वाइब्रेशन है पिन की, लेकिन आवाज़ नहीं है बिल्कुल भी। माशाल्लाह बाइक बिल्कुल जो है स्मूथ हो गई है, बिल्कुल साफ़ सुथरी आवाज़ इसकी हो गई है। तो उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगेगी।